गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज हम आपको टाइपिंग करना सिखाएंगे, तो जैसा हम करते जा रहे हैं वैसे आप भी इसको फॉलो करते जाइए। ओके, तो हम पहले फिंगर का इंट्रोडक्शन देते हैं। ओके, जैसे आपकी बुक में दिया हुआ है, तो दिस फिंगर इज़ नोन एज पिंकी फिंगर और स्मॉलेस्ट फिंगर, एंड दिस फिंगर इज़ नोन एज रिंग फिंगर, एंड दिस मिडिल फिंगर और लॉन्गेस्ट फिंगर, एंड दिस इज पॉइंटर फिंगर। ओके, ये लेफ्ट हैंड हो गया, हमारा राइट हैंड। अब आप पोजीशन देखेंगे हम कैसे ये कीबोर्ड पे रख रहे हैं, तो आप वैसे आप भी रखते जाएंगे। ओके, देखिए पोजीशन देखिए, मैंने इस तरह से हैंड रखा है, आप भी इस तरह से रखेंगे। ओके, दो स्मॉलेस्ट फिंगर हमारा कहाँ पे है, ए। ओके, एंड दिस वन हियर सेमी कॉलन। ओके, एंड रिंग फिंगर एस। ओके, एंड दिस L, and middle finger D, on this K. Okay, and pointer finger J and F and J. Okay, तो देखिए बच्चों, हमारा जो लेफ्ट हैंड है वो A S D एंड F पे गया। ओके, और राइट हैंड हमारा J K L एंड सेमी कॉलन पे। ओके, आप भी इसी तरह से फिंगर रखेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्टार्ट फ्रॉम ओके लेफ़्ट साइड हम देखते हैं कौन कौन सा फिंगर से हम कौन सी की प्रेस करते हैं। ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल ए स्मॉलेस्ट फिंगर से हमको QAZ प्रेस करना। ओके, देन उसके बाद S है, S पे W एंड X की प्रेस करेंगे, देन DEC। ओके ओके स्टूडेंट, FRV and this also this key is pressed on pointer finger. Okay, then we come to right hand finger, semicolon and P and this point dot जो साइन है हमारा उसको प्रेस करेंगे स्मॉलेस्ट फिंगर से। ओके, फिर हमारा जो ये रिंग फिंगर है उससे हमारा L एंड कॉमा एंड O। ओके, KIM ये हमारा लॉन्गेस्ट फिंगर से हो गया, मिडिल फिंगर एंड पॉइंटर फिंगर JUN एंड HY, और G हमारा जो होगा वो हमारा इंडेक्स फिंगर से होगा लेफ्ट हैंड साइड से। ओके स्टूडेंट्स, वी यूज थंब फॉर दिस की। ओके, दिस इज द पोजीशन, ये स्पेस बार पे की हमारा थंब रहेगा। ओके स्टूडेंट, तो चलिए आप करिए जिस तरह से मैंने किया। अगर आपके घर में कीबोर्ड है तो आप हमें करके दिखाइए अपना वीडियो बना के।